फिर कभी मेरे पास वक्त नहीं होगा मिस्टर आर के गुप्ता। इसलिए जाने से पहले इतना जरूर बताना चाहूंगा कि मुझसे 5 मिनट न मिलकर आपने अपना 5 लाख का नुकसान किया। फिर कभी मेरे पास वक्त नहीं होगा मिस्टर आर के गुप्ता। इसलिए जाने से पहले इतना जरूर बताना चाहूंगा कि मुझसे 5 मिनट न मिलकर आपने अपना 5 लाख का नुकसान किया।